हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज की कहानी है चिड़िया और सांप। एक जंगल में एक बड़े से पेड़ पर बहुत सी छोटी छोटी चिड़िया रहती थी। उस पेड़ के जड़ में एक सांप भी रहता था। वह चिड़ियों के छोटे छोटे बच्चों को खा जाता था। एक बार चिड़िया सांप के द्वारा बार बार बच्चों को खाए जाने पर बहुत दुखी और विरक्त होकर नदी के किनारे आ बैठी। उसकी आंखों में आंसू भरे हुए थे। उसे इस प्रकार दुखी देखकर नदी के किनारे रहने वाले मेढक ने पूछा, क्या बात है बहन, आज क्यों रो रही हो। चिड़िया ने और जोर रटे हुए कहा, बात यह है कि मेरे बच्चों को सांप बार बार खा जाता है। कुछ उपाय नहीं सूझता किस प्रकार सांप का नाश किया जाए। यदि आपके पास कोई उपाय है तो कृपया मुझे बताएं। मेढक ने चिड़िया का एक अच्छे दोस्त के नाते उसे एक अच्छी योजना दी और कहा, चिड़िया बहन, एक काम करो, मांस के छोटे छोटे टुकड़ों को लेकर नेवले के बिल के सामने डाल दो। इसके बाद बहुत से टुकड़े उस बिल से शुरू करके सांप के बिल तक बिखेर दो। नेवला उन टुकड़ों को खाता खाता सांप के बिल तक आ जाएगा और वहां सांप को भी देखकर उसे मार डालेगा। चिड़िया ने ऐसे ही किया। नेवलों ने सांप को तो खा लिया, किंतु सांप के बाद उस वृक्ष पर रहने वाले चिड़ियों को भी खा डाला। चिड़िया ने उपाय तो सोचा, किंतु उसके अन्य दुष्परिणामों का नहीं सोचा। अपनी मूर्खता का फल उसे मिल गया। दोस्तों, ये मेरे वीडियो कैसा लगा, आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल पर हमेशा बने रहें। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।